गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। एसवी एकेडमी रावला की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। क्लास फॉर लेसन 6 हॉरिबल हिकअप्स सब्जेक्ट इंग्लिश। तो पिछले वीडियो में अपने इस लेसन को पढ़ा और इसके हार्ड वर्ड किए थे। आज के वीडियो में अपने इसके क्वेश्चन आंसर फिल इन द ब्लैंक्स करने जा रहे हैं। तो आपने भी आशा करता हूँ कि लेसन 6 के हार्ड वर्ड कर लिए होंगे और उनको लर्न भी किए होंगे। तो आज अपने स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। व्हाट डिड रायना नॉट लाइक अबाउट हैरी। कि रायना है वो हैरी के बारे में क्या पसंद नहीं करती थी, यानी कि रायना को हैरी की कौन सी बात पसंद नहीं थी। तो कौन सी थी, अपने पोइम के अंदर, उस लेसन के अंदर, स्टोरी के अंदर पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि वो थोड़ी बहुत जिस तरह से चापलूसी करता था और उसे चौंका देता था, तो वो उसे पसंद नहीं थी। तो अपने आंसर लिखेंगे रायना डिड नॉट लाइक हैरीज। हैरी के बाद में ऊपर की तरफ कोमा और एस लगा हुआ है। इस कोमा ऊपर जो लगा होता है इसको एपोस्ट्रोफी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? एपोस्ट्रोफी। तो इसका मतलब होता है हैरी का या के। वेज ऑफ स्नीकिंग अपॉन हर। रायना डिड नॉट लाइक Harry's ways of sneaking upon her। सेकेंड नंबर है Why was रायना upset। रायना है वो परेशान क्यों थी। रायना है वो परेशान क्यों थी, क्योंकि जब हैरी ने उसे बुरी तरह से चौंका दिया था तो उसका जो जूस था वो पूरे टेबल पर बिखर चुका था और उसकी वजह से वो परेशान थी। तो अपने आंसर लिखेंगे रायना हैड स्पिल्ड हर जूस ऑल ओवर द टेबल सो शी वाज अपसेट। रायना हैड स्पिल्ड हर जूस ऑल ओवर द टेबल सो शी was upset। थर्ड नंबर देखते हैं। What did skunk suggest to get rid of the hiccups। कि स्कंक ने हिकअप से छुटकारा पाने के लिए क्या सुझाव दिया था। क्या सुझाव दिया था? सबसे पहले वो स्कंक के पास ही तो जाती है और उसने क्या बोला था कि उसे क्या ट्राई करना चाहिए, क्या करना चाहिए जिससे कि उसके हिकअप्स है वो चले जाएं। सोचिए। और उसके बाद में वो फ्रॉग के पास जाती है तो फ्रॉग ने क्या सुझाव दिया था। सबसे पहले स्कंक के पास गई थी तो स्कंक ने क्या बोला था कि उसे सिर के बल खड़े होना चाहिए। तो देखते हैं आंसर। स्कंक सजेस्टेड दैट यू शुड स्टैंड ऑन योर हेड टू गेट rid of the hiccups। Skunk suggested that you should stand on your head to get rid of the hiccups। यानी कि स्कंक ने सुझाव दिया कि तुम्हें तुम्हारे सिर के बल खड़े होना चाहिए इन हिकअप से छुटकारा पाने के लिए। फोर्थ नंबर। व्हाट डिड द फ्रॉग आस्क हर टू ट्राई। और मेंढक ने उसे क्या ट्राई करने के लिए बोला था। तो क्या बोला था उसने कहा था कि तुम्हें एक पाँव के पर डांस करना चाहिए और साथ ही साथ अपने पेट को सहलाना चाहिए। तो देखते हैं आंसर। द फ्रॉग
asked her that she should try hopping, hopping, hopping on one foot while patting her tummy. The frog asked her that she should try hopping on one foot while patting her tummy. फिफ्थ नंबर देखते हैं। Who cured her horrible hiccups? हर किसके लिए आया है? रायना के लिए। कि रायना के उन भयंकर हिचकियों का इलाज किसने किया? तो जैसे ही हैरी ने उसे एकदम से चौंकाया, इतना बुरी तरह से कि उसे असमंजस में डाला कि वो उसके बारे में भूल गई और हिकअप्स है वो चले गए। तो हैरी क्योर्ड हर हॉरिबल हिकअप्स। हैरी क्योर्ड हर हॉरिबल हिकअप्स। तो एक बार मैं फिर से इसको हाईलाइट कर दूं। अब अपने इसके देखते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। तो बुक में देखेंगे चूज द करेक्ट ऑप्शन। सेकंड नंबर में लिखा है ना, चूज द करेक्ट ऑप्शन। रायना एंड हर ब्रदर हैरी ऑलवेज फॉट, वर वेरी क्लोज, डिड नॉट टॉक टू ईच अदर, वर एरोगेंट। क्या थे? स्टोरी के अंदर अपने पढ़ा था ना, रायना और उसके भाई हैरी है वो काफ़ी नज़दीक थे, वर वेरी क्लोज। तो अपना बी नंबर आंसर हो जाएगा। अब सेकंड देखिए, द स्कंक आस्क्ड हर टू। द स्कंक आस्क्ड हर टू। स्कंक ने उसे क्या करने को कहा था? ले ऑन द बेड, रन इन द फील्ड, स्टैंड ऑन हर हेड, हॉप ऑन द मड। क्या बोला था? सी स्टैंड ऑन हर हेड। अभी अपने क्वेश्चन का आंसर में देखा था ना कि स्कंक ने क्या सुझाव दिया था? उसने यही तो बोला था कि सिर के बल खड़े हो जाओ। तो स्टैंड ऑन हर हेड। थर्ड है, रायना फियर्ड शी वुड बी नोन एज। रायना भयभीत थी कि उसे किस नाम से जाना जाएगा? हॉरिबल माउस, हिकअप माउस, हैप्पी माउस, अगली माउस। तो अपने स्टोरी में पढ़ा था कि वो भयभीत थी कि उसे अगर ये इन हिचकियों से छुटकारा नहीं मिलता है तो उसे हिकअप माउस के नाम से जाना जाएगा। तो बी नंबर अपना आंसर है, हिकअप माउस। रायनाज हिकअप्स वर क्योर्ड बाय। किसके द्वारा? स्कंक के द्वारा, फ्रॉग के द्वारा, हैरी के द्वारा या इटसेल्फ। अभी अपने आंसर देखा था ना फिफ्थ का, हु क्योर्ड हर हॉरिबल हिकअप्स। तो उसमें अपने किसका नाम लिखा था? हैरी का। तो अपना आंसर क्या है? हैरी, सी नंबर। तो देखिए फर्स्ट में है बी, सेकंड में है सी, थर्ड में भी है बी और फोर्थ में है सी। अब लिखा है कंप्लीट द सेंटेंस। इन सेंटेंस को अपने को कंप्लीट करना है अकॉर्डिंग टू स्टोरी अपनी जो अपने पढ़ी थी। सी हैड ट्राइड ड्रिंकिंग वाटर एंड होल्डिंग हर ब्रीथ। BREATH, breathe, but the hiccups would not go away। ये सेम सेंटेंस अपने को पीछे स्टोरी में लिखे हुए हैं तो उन्हीं को देख के कंप्लीट करना होता है। शी हैड ट्राइड ड्रिंकिंग वाटर एंड होल्डिंग हर ब्रीथ बट द हिकअप्स वुड नॉट गो अवे। सेकेंड है, परहैप्स इफ यू स्टैंड ऑन योर head the hiccups will fall out। stand on your head, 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 the hiccups will fall out, FALLOUT, fall out। आगे देखते हैं थर्ड नंबर, you should try hopping, HOPPING, hopping on one foot while patting, PATTING, patting your tummy,
4th नंबर है द लाइब्रेरियन विल श्योरली टेल मी आई एम टू नॉइजी टू बी देयर। यानी कि ये रायना सोच रही थी ना कि अब मैं कभी लाइब्रेरी भी नहीं जा पाऊँगी क्योंकि लाइब्रेरियन मुझे कहेगा कि तुम तो बहुत शोर करती हो। तो नॉइजी NOISY नॉइजी। 5th नंबर है थैंक यू यू क्योर्ड मी ऑफ दोज हॉरिबल हिकअप्स HORRIBLE हॉरिबल हिकअप्स। नेक्स्ट है स्पेल इट राइट, यानी कि जंबल लेटर बोलते हैं इनको। जो लेटर है वो आगे पीछे किए हुए होते हैं, उनको अपने को इन्हीं लेटर्स को करेक्ट अरेंज करते हुए सही वर्ड बनाना है जिसका कोई मीन हो। तो पहला है PATTING पैटिंग। सेकंड है हॉरिबल HORRIBLE हॉरिबल। थर्ड है हिकअप्स HICCUPS हिकअप्स। फोर्थ है स्विमिंग SWIMMING स्विमिंग। फिफ्थ है टमी TUMMY टमी। उसके बाद में है वोकेबलरी। लर्न दीज होप, आपको बताया था, मीन लिखवाई मैं ना। टू मूव बाय जंपिंग ऑन वन फुट, एक पाँव पे कूदते हुए आगे बढ़ना। टमी यानी कि स्टमक। पैटिंग टचिंग समबडी सेवरल टाइम्स विद अफेक्शन, स्नेह के साथ किसी चीज़ को या किसी व्यक्ति को कई बार छूना यानी कि सहलाना। मिजरेबल वेरी अनहैप्पी यानी कि दयनीय। हॉरिबल अनप्लेजेंट। बैंकर ब्याहवह। क्योर्ड मेड हेल्थी और वेल इलाज या उपचार। उसके बाद में लेट्स लर्न कॉम्प्रेंशन। रीड द सेंटेंस एज सॉफ्ट एज बेड एज कॉपिंग, यानी कि एज का यूज अपने एडजेक्टिव के साथ करते हैं जब किसी एक वस्तु की या एक व्यक्ति की दूसरी व्यक्ति या वस्तु से समानता बताई जाती है, तो वहाँ पे अपने एज का यूज करते हैं। इसको पॉजिटिव डिग्री भी अपने बोलते हैं। तो आगे देखते हैं इसमें क्या है। इसमें लिखा है फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट वर्ड्स टू कंप्लीट द कॉम्प्रिहेंशन। तो अब देखते हैं एज लाउड एज ए लॉयन, यानी कि इनमें से बर्ड की, माउस और लॉयन में से किसकी आवाज़ ज़्यादा तेज है? तो लॉयन। तो एज लाउड एज ए लॉयन। सेकंड नंबर है एज प्राउड एज ए पीकॉक। एज प्राउड एज ए पीकॉक। एज हार्ड एज ए रॉक चट्टान। एज जेंटल एज ए लैम्प। फिफ्थ है एज ब्रेव एज ए लॉयन। एज ब्रेव एज ए लॉयन। नेक्स्ट आपने वर्क वहीं तक का करना है। ये ग्रामर जोन में आपको मैं ये एक्सरसाइज करवा रहा हूँ, ये आपने नोटबुक में नहीं करनी है। कंप्लीट दीज सेंटेंसेस टू शो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। तो अपने पास वर्ब दी हुई है, उनका यूज करना है अपने सब्जेक्ट के हिसाब से। तो यूजेज कैसे करते हैं? अब ये इसमें लिखा हुआ है वी यूज सिंगुलर वर्ब विद ए नंबर ऑफ मनी वेट एंड डिस्टेंस, कि हम सिंगुलर वर्ब का यूज या तो एक धन की जो इकाई है उसके साथ करते हैं, या फिर वजन की जो इकाई है उसके साथ करते हैं, या दूरी की एक इकाई है उसके साथ करते हैं। एग्जाम्पल दिया है जैसे 30 किलोग्राम्स इज ए लॉट ऑफ गोल्ड, यानी कि ए लॉट ऑफ गोल्ड इज लगा है, और वैसे अगर 30 किलोग्राम्स देखें तो इसका मतलब
30 किलोग्राम। अपने ऐसे सोचेंगे कि एक से ज़्यादा है तो प्लूरल है, लेकिन नहीं, ये एक यूनिट के रूप में आया है, तो इसलिए यहाँ पे ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो अपने सिंगुलर वर्ब का यूज किया है इज का। उसी तरह से सेकंड में लिखा है वी यूज प्लूरल वर्ब्स विद आई एंड यू, कि हम प्लूरल वर्ब का यूज आई और यू के साथ करते हैं। देखो आई प्लूरल तो नहीं है, लेकिन आई फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, इसलिए अपने इसके साथ प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। आई गो टू स्कूल डेली। अब देखो वर्ब जो होती है ना वो हमेशा प्लूरल होती है। जैसे गो, आई के बाद में गो का यूज किया है, यू के बाद में भी गो का यूज किया है। इसमें हेल्पिंग वर्ब यूज ना होकर सीधी मेन वर्ब का यूज किया है, और मेन वर्ब है वो फर्स्ट फॉर्म में हमेशा प्लूरल होती है। तो अपने उसको सिंगुलर बनाने के लिए या तो उसके साथ एस या ई एस जोड़ते हैं, तो या फिर उसको सिंगुलर बनाने के लिए अपने हेल्पिंग वर्ब पहले लगाते हैं। तो आई गो टू स्कूल डेली, यू गो टू स्कूल डेली। थर्ड है वी यूज प्लूरल वर्ब्स विद नाउन्स दैट आर ऑलवेज प्लूरल, और जो हमेशा ही ऐसे नाउन जो हमेशा ही प्लूरल होते हैं उनके साथ भी प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। जैसे माई क्लॉथेज आर टॉर्न, क्लॉथ्स, क्लॉथ्स ऐसे लगा हुआ है। जब अपने किसी नाउन के साथ ऐसे ही एस लगाते हैं तो अपने उसको क्या करते हैं, प्लूरल बनाते हैं, लेकिन जब अपने वर्ब के साथ ऐसे ही एस लगाते हैं तो उसको सिंगुलर बनाते हैं। उसी तरह से देखना है, तो यहाँ पे अपने को देखना है स्वाति एंड शिवी। अब देखो दो नाउन है ना, एंड से जुड़े हैं, तो इसका मतलब वो क्या है, प्लूरल है, तो अपने भी प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे आर। स्वाति एंड शिवी आर लर्निंग गुजराती। अब देखो किसी व्यक्ति का नाम है मोहन, तो वो अगर अकेला है तो वो सिंगुलर है, तो मोहन इज गोइंग फॉर वेकेशन। थर्ड है ही। अब देखो ही कैसा है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, ही का मतलब वह है, तो अपने वर्ब को सिंगुलर बनाएंगे तो COME वर्ब है, उसके साथ क्या लग जाएगा, एस, तो कम्स बन जाएगा। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, कम्स। ही कम्स बैक फ्रॉम स्कूल बाई 1 o'clock। आई, अभी अपने पढ़ा था कि आई और यू के साथ अपने क्या करते हैं, प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं, तो हैव। आई हैव योर बुक्स, आई हैव योर बुक्स। वाटर स्पेस प्रीशियस सो डोंट वेस्ट इट, तो वाटर सिंगुलर है ना, तो इसके लिए क्या यूज होगा, इज। वाटर इज प्रीशियस सो डोंट वेस्ट इट। तो आपने ये वर्क कंप्लीट करना है। ये जो एक्सरसाइज है वो आपने नोटबुक में नहीं करनी है, उससे पीछे का आपने अपनी नोटबुक में करना है और इसको साथ में लर्न ही करना है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।